दोस्तों हमारे चैनल नाथ आबिद निमरी को लाइक और सब्सक्राइब करके हमारी हौसला अफजाई फरमाएं। मेरे लबों पे नाथ के अशआर, देखिए नाजिम किसी को देता नहीं, वो लेता ही रहता है। आप कबूल हो, सुभान अल्लाह। ये रखिए जी, ये मेरी सनद है। मेरी ये बहुत बड़ी बात है कि ऐनुल्लाह दानिश साहब अपने हाथों से कुछ नवाज रहे हैं। मैं इसे बहुत बड़ी सनद समझता हूँ। कहते हैं सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जब से नजर में गुंबदों मीनार, जब से नजर में गुंबदों मीनार आ गए, और हो बलक भी दे रे, क्या हो मलक भी दे मैं जगह के जाऊंगा। हालांकि मैंने बताया है कि मेरे यहाँ
यहाँ के रिश्तेदारों में आज एक घटना हो गई है। एक्सीडेंट से 9 साल का बच्चा था, उसका एक्सीडेंट हो गया और वो इंतकाल हो गया। उनके लिए दुआ कर दीजिएगा। इसलिए मैं आप सामने के बीच से जा रहे थे नहीं रहूंगा, पर सीधे सीधे मैं अपने घर के लिए रवाना हो जाऊंगा। उन बच्चे के लिए दुआ कर दीजिएगा। सरकार आ गए ऐसा लगा के सरकार आ गए के पर्दा अच्छी खबर ले लिया है अनुलगारी साहब जी। जी देखिए इसमें हमारे सामीन का कोई कसूर नहीं है माशाल्लाह, और आपका भी कुछ कसूर नहीं। बहुत उम्दा सुन रहे हैं, बहुत उम्दा पढ़ रहे हैं, पढ़ते हैं। एक बार मोहब्बत के साथ मैं ये कलाम पढ़ने के बाद सीधे सीधे अपने जगह और घर चलिए पढ़ते पढ़िए माशा। एक बार मोहब्बत से कहिए सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह, और दिल से पढ़िए जरूर अल्लाहुम्मा सल्ली अला। आवाज मेरी उस लायक बची नहीं क्योंकि मैं कहने मेरी खबर ले रही अच्छी तरीके से। ये एबीपी न्यूज से भी आ गए, बड़ी अच्छी खबर ले रही मेरी। सीधे सीधे पढ़ता हूँ, समाप्त करें सिंपल। सबके होंठों पे है कि सबके होंठों पे है जिक्र खैरुल बरा, सबके होंठों पे है जिक्र खैरुल बरा, आसमां से भी आती है यही सदा कि सबके होंठों पे है जिक्र खैरुल बरा, सबके होंठों पे है ये सबके मुस्तफा के खिल गया उसे आमना का चमन, खिल गया उसे आमना का चमन, चांद तारों से रोशन हुआ ये जगत। गगन के खिल गया उसे आमना का चमन, चांद तारों से रोशन हुआ ये गगन। आप से अंबिया के सजी अंजुमन, आप से अंबिया के सजी अंजुमन, आप से बंदगी का पता चल गया। मुस्तफा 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 मुस्तफा
मौका मिला तो इंशाल्लाह मैं चांदी टोला पंडोल बलोच से ताल्लुक रखता हूँ, कभी ऐसी जरूरत पड़ी तो इंशाल्लाह मैं आपके हत्या में जरूर तशरीफ लाऊंगा। आप दुआ की दरखास्त है। अस्सलाम वालेकुम।